बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है दोस्तों, सब खैरियत से हैं। ये हमने कुछ लाइव वॉर्म बनाए हुए थे अपने चूज़ों के लिए। चूज़े माशाल्लाह काफ़ी बड़े हो गए हैं, लेकिन फिर भी मैं इनको लाइव वॉर्म दे रहा हूँ। आज आखिरी बार दे रहा हूँ, इसके बाद लाइव वॉर्म बंद कर देंगे इनका, क्योंकि बड़े हो गए हैं माशाल्लाह। चेक करें, माशाल्लाह देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये। यहाँ से जब धूप पड़ रही होती है ना हल्की हल्की, और इनका आप कलर चेक किया करें माशाल्लाह। ये चेक करें, ये लाइव वॉर्म खा रहे हैं। इन छोटे वाले 3 चूज़ों को तो मैंने खिला दिए, इनको पहले खिला देता हूँ, फटाफट पेट भर लेते हैं ये। इसके बाद थोड़ी बहुत भूख जो होती है ये अंदर बैठ के खाना खा लेते हैं। और ये पैरट भी ये हीरा